जी अस्सलाम वालेकुम। आप देखें काका भाई हम कहना यूट्यूब चैनल आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने मुझे पिछली वीडियो में 2 लाख व्यूज़ ही हैं टिकटॉक आईडी पे। आप जाके मेरी टिकटॉक आईडी विजिट करें। और आज हमारे पास कस्टमर आया था, कहता भाई मेरी अभी इतनी गुंजाइश नहीं है। मुझे पिछले में कहने भाई इतना लंबा चौड़ा खर्चा बता दिया 4-5 हज़ार का। मेरे को क्यों क्या हुआ? कहता भाई गाड़ी दुआ मारी है, इसको मुझे 1-2 महीने के लिए मुझे मोहलत दे दे कि ये गाड़ी दुआ ख़त्म कर जाए। मैं कहा ठीक है। कहता आज मैंने आपकी कारागरी भी देखनी है, उस्तादी भी देखनी है, अगर आपसे बगैर हेड सेंटर खोले आप गाड़ी दुआ ख़त्म कर दें। मैं कहा जी ख़त्म कर देते हैं। आपको अब हम प्लग खोल कर दिखाते हैं। और प्लग किक मारने पर आपको दुआ चेक कराया, फिर हमने आपको प्लग चेक कराया कि उसका मिक्सचर में देखे कितना दुआ मोबला और कार्बन जमा हुआ है। अब जैसे कि हमने चेक किया है, अब हमने क्या करना है, इसमें थोड़ा पेट्रोल निकालना है। पेट्रोल निकाल के हमने प्लग वाली जगह में पेट्रोल डालना है ताकि वो हेड के वालों के अंदर, गेटों के अंदर, सीटों के अंदर पेट्रोल जाए। और पेट्रोल डाल के हमने अच्छी तरह पेट्रोल डालना है। पेट्रोल डाल के फिर हमने आपको चेक कराना है, गाड़ी का प्रेशर बनाना है, हमने गाड़ी कचरा निकालना है। अब हम किकें मारे 10 से 15 किकें मारनी है हमने। ऐसे हमने एक दफ़ा फिर हमने यही काम करना है। पेट्रोल डाल के हेड के वालों के अंदर, गैस किटों के अंदर हमने पेट्रोल डालना, किकें फिर बनानी है। 1-2 दफ़ा हमने ऐसे ज़रूर करना है ताकि जितना भी कचरा सारा बाहर आ जाए। आप चेक कर सकते हैं मेरा पूरा हाथ भर गया है मोबाइल से, कचरे से। और अब हमने आपको चेक कराना है कि 1-2-3 दफ़ा हमने ऐसे ज़रूर करना है, पेट्रोल डालना है। अब हम पेट्रोल पहले प्लग साफ़ करेंगे, प्लग साफ़ करके फिर हमने इसको लगाना है। मैंने प्लग साफ़ कर दिया, अब हम ये लगा रहे हैं। लगा के अब हम फिट करते हैं इसको, फिट करके फिर हमको गाड़ी स्टार्ट करके चेक कराएंगे। अब उसका हम कस के फिर मिलते हैं। आप मेरी टिकटॉक आईडी जाके विजिट करें। महर रहील 17 के नाम की टिकटॉक मेरी आईडी है। यूट्यूब चैनल काका भाई हम कहने के नाम पे है। अभी हम गाड़ी स्टार्ट करते हैं। गाड़ी स्टार्ट करके हम आपको चेक कराएंगे ताकि ये दुआ मारी कि नहीं मारी है। मैं रेसे दे रहा हूँ हाथ रख के, दुआ तो नहीं बाहर आ रहा है, पर नहीं आ रहा। अब मैं कपड़ा रख के आपको चेक कराऊँगा गाड़ी दुआ मारी कि नहीं मारी। ठीक है, मैं रेसे दे के चेक करा रहा हूँ। अब हम कपड़ा रखते हैं, कपड़ा रख के अब आपको चेक कराते हैं गाड़ी दुआ मारी कि नहीं मारी। जब हम कपड़ा रखें हैं गाड़ी स्टार्ट है कि नहीं स्टार्ट। भाई गाड़ी स्टार्ट है, बिल्कुल गाड़ी स्टार्ट है भाईजान। आपने ऐसी वीडियो 2 मिनट की आपको वेस्ट नहीं होएगी इंशाल्लाह।